क्या सोचा? बोलेगा कि मार खाएगा? वो चकाला के मालबाज रेस्टोरेंट में मच्छी फ्राई बहुत अच्छी मिलती है, एकदम A1। क्या? आपको पता होगा ना, सुरभि का फेवरेट है मक्कू, यही बुलाती है ना वो आपको। चाणक्य ने कहा था बहुत साल पहले कि एक आदमी को पावरफुल बनने के लिए 4 चीजों की जरूरत है: साम, दाम, दंड, भेद। साम, दाम, दंड है आपके पास, लेकिन भेद वो मैं कंट्रोल करता हूँ। हैकर। ऐसे बहुत सारे सीक्रेट्स हैं आपके जो आपको अपने पास रखने हैं। तो चलो सॉरी बोलो भाभी को और मुझे भी।